बॉयज एंड गर्ल्स, वेलकम बैक टू द वीडियोस। टुडे मैं आपको दिखाने वाला हूँ, टुडे आई विल शो यू ट्रिक। जिस ट्रिक से आप कर सकते हो एकदम इजीली पार, मतलब कि बहुत जल्दी पार हो जाएगा उससे। वो लेवल तो नहीं, स्टेज कहते हैं उसको। ये देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी ट्रिक दिखाने वाले हैं। मतलब ये जो है ना, ये क्या नाम था इसका, हाँ, ज़ॉम्बी मोड। तो मैं हार्ड वाला है, हार्ड वाले की ट्रिक बताने वाले। तो पहली तो ट्रिक है, और दूसरा एक आपका करेक्टर लगेगा। अगर आपके पास वो करेक्टर नहीं है तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा लेकिन कम टाइम आपका लगेगा। वो मतलब ज़्यादा टाइम लग जाएगा अगर वो करेक्टर नहीं है, लेकिन इतना ज़्यादा भी टाइम नहीं लगेगा, सही है बस टाइम। सो हमें वो करेक्टर लेना है। उस करेक्टर का नाम है सेंटिनो, ये वाला करेक्टर है वो। और बाकी जो आपकी दूसरी स्किल्स हैं वो आप जो मर्जी लगा सकते हैं। तो अब हम गेम में चलते हैं और आपको दिखाते हैं क्या है। ओके, सो गेम हमारी स्टार्ट हो चुकी है अब। अब यहाँ से कोई सी भी स्किल ले लेते हैं हम, ये दोनों ले लेते हैं। फिर इसके बाद आपने यहाँ से गन परचेस कर लेनी है। कोई सी भी। फिर उसके बाद अपने माउस को वैसे मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप मॉन्स्टर ट्रैक में बैठना, लेकिन मॉन्स्टर ट्रैक में दो हरामी बैठे क्या, तो आप तो मैं आपसे मिलता हूँ राउंड 3 में। ओ मतलब राउंड 2 में। राउंड 3 हमारा स्टार्ट हो चुका है। सो हमने कुछ अब ले लेना, यहाँ से हम बाय कर लेते हैं कुछ। तो हमने पहले जाना, तो अपना आप लोगों ने यहाँ से जाना है, इधर जाना है, इस वाले करेक्टर को। एक सेकंड, पता नहीं क्या लग रहा है, एकदम पहुँचे नहीं जाता। हाँ, अब आ चुके हैं। इसी बस यहाँ से ये इसके ऊपर चलानी मार के मैंने। तो फिर आपने यहाँ पे आना है। यहाँ पे आने के बाद इधर नीचे आपने छलांग मार देनी है। सुबह फिर आपने थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। मैं आपको जब आपको वहाँ पे यहाँ पे ऊपर सक्सेस पर लिखा आएगा ना, फिर आपने अपना सेंटिनो करेक्टर यूज़ कर लेना। मैं उसका भी आपको यूज़ करके दिखा दूँगा। लिखा चुका है, अब मैंने यहाँ पे अपना मार देना ये वाला करेक्टर। इसकी वजह मैंने एक करेक्टर मार दिया, सेंटिनो मार दिया। अब इसके बाद यहाँ पे एबिलिटी पे क्लिक करना है आपने, जितना हो सकता है उतना क्लिक करना है। ये देखिए गाइस, बिल्कुल इजी ट्रिक। अब यहाँ पे हमने बिल्कुल थोड़ा सा इंतज़ार करना है। फिर इसके बाद अब थोड़ा सा वेट करेंगे। यहाँ पे मैं लैंडमाइन लगाता हूँ। ये देखिए, बस सक्सेस लिखा आ चुका है। बुया, कितना इजी तरीके से हमारा बुया हो चुका है। ओके, तो सही है, यही थी हमारी आज की ट्रिक। बाद में अगर किसी ने मेरी गिल्ड ज्वाइन करनी है ना, वैसे भी हमें एक्टिव प्लेयर्स की थोड़ी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये लेवल 3 की गिल्ड है। ये आईडी आप मेरी देख सकते हैं गिल्ड की। ये लीडर गिल्ड में है, ठीक है। और बाकी ये वाली मेरी आईडी है भाई, देख सकते हैं 8518550945। बस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई। अगर आपको ये वीडियो का तरसीब पसंद है, हल्की सी पसंद है, तो आप इस वीडियो पे एक लाइक ठोक सकते हैं। अगर इसमें ज़ॉम्बी मोड में अगर मुझे कोई और ट्रिक नज़र आती है तो मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। मैं आपसे बोलता हूँ एक अगली बकवास वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।